नाचती बली और 3 दोस्त। एक गांव में 3 अच्छे दोस्त रहते थे, अहमद, सारा और फहीम। तीनों बहुत शरारती और मुहिम जोई के शौकीन थे। एक दिन उन्हें गांव के बाजार में एक अजीब मंजर नजर आया। एक बली एक आदमी के साथ खड़ी थी और लोग इसे देखकर हैरान हो रहे थे। अहमद ने कहा, ये बली आम नहीं लगती। देखो, ये तो इंसानों की तरह नाच रही है। सारा ने कहा, मुझे यकीन नहीं आ रहा। हमें करीब जाकर देखना चाहिए। फहीम ने कहा, चलो जरा देखें कि आखिर ये माजरा क्या है। तीनों दोस्त करीब गए और देखा कि बली वाकई 2 टांगों पर खड़ी होकर मुख्तलिफ अंदाज में नाच रही है। आदमी ने कहा, ये जादुई बली है। जो कोई इसे पसंद करेगा वो खुश नसीब होगा। अहमद ने मजाक करते हुए कहा, हमें भी एक नाचती बली चाहिए। बली ने अचानक अहमद की तरफ देखा और उसके करीब आकर अपने पंजे हिलाने लगी। अहमद डर गया और पीछे हटने लगा, लेकिन सारा हंसकर बोली, अहमद, ये तुम्हें पसंद कर रही है। फहीम ने कहा, चलो हम इस बली को गांव लेकर चलते हैं। शायद ये हमारी दोस्त बन जाए। बली खुशी से उनके साथ चलने लगी। गांव पहुंचकर तीनों दोस्तों ने बली को गांव वालों के सामने नाचने को कहा। बली ने खूबसूरत अंदाज में नाचना शुरू किया और सब लोग तालियां बजाने लगे। बली ने गांव वालों के दिल जीत लिए और तीनों दोस्त इस बात पर खुश थे कि उन्होंने एक खास दोस्त पाया था। गैर मामूली चीजें अक्सर हमारी जिंदगी में खुशियां लाती हैं और दूसरों के साथ शेयर करने से खुशियां बढ़ती हैं।